हेलो दोस्तों, आज मैं बताने जा रहा हूँ आप लोगों को ये एरियन मॉडल का साउंड कैसे रिपेयर करेंगे। अगर इसमें साउंड नहीं आता है तो इस मॉडल में साउंड रिपेयर करना बहुत आसान है, नए मैकेनिक के लिए और अच्छा है, मगर पता नहीं चलता कि साउंड सेक्शन कहाँ कहाँ पे। इसमें दो जगह साउंड सेक्शन का है। मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। देखिए ये एरियन मॉडल है, ये AC5012S। ये मॉडल बहुत सारे घरों में लगे हुए हैं, ये अच्छे मॉडल हैं। इसका मैंने आप लोगों को सप्लाई रिपेयर करने का भी तरीका बता रखा था और हर चीज़ बता रखा था। चलिए मैं बताता हूँ इसमें क्या करना है आपको साउंड के लिए। ये देखिए साउंड के लिए आपको क्या करना है। इसमें सबसे पहले तो आपको सप्लाई चेक करनी होगी, जिसकी सप्लाई का मैंने सारा तरीका बता रखा है आप लोगों को रिपेयर करने का। इसका मैंने हैंग का भी वीडियो बना रखा है, अगर नहीं देखे होंगे तो आप लोग देख लीजिएगा कि हैंग कैसे रिपेयर करेंगे। कार्ड होल्डर का भी मैंने बता रखा है। कार्ड इसमें 160 170 का भी फॉल्ट का वीडियो मैं बनाने वाला हूं, जो अभी बनाया नहीं हूं वो बना के मैं डाल दूंगा। फ़िलहाल मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि साउंड कैसे रिपेयर करेंगे। देखिए सबसे पहले तो आप इसकी सप्लाई लगाएंगे। सप्लाई लगाने के बाद ये ऑन होगा। सबसे पहले आप 12 वोल्ट यहाँ चेक करेंगे। यहाँ 12 वोल्ट अगर आता है तो उसके बाद आपको कहीं कुछ नहीं करना है, यहाँ चेक करना है ये आईसी पे 12 वोल्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ये देखिए ये आ रहा है 11 वोल्ट ये आईसी पे। और उसके बाद ये यहाँ आना चाहिए आपको 7 से 8 वोल्ट। ये आ रहा है, ये आ रहा है 8 वोल्ट। ये इस पे 7 8 इस पे आना चाहिए। अगर इस पे आ रहा है फिर भी आवाज़ नहीं आ रहा है तो आप लोगों को यहाँ आना है। ये देखिए यहाँ है, ये 3 रेजिस्टेंस, एक रेजिस्टेंस ये लगी हुई है, एक रेजिस्टेंस ये लगा हुआ है, 2 रेजिस्टेंस, एक ये। इसका मैं लिख के डाल दूंगा कि कितने कितने नंबर की ये रेजिस्टेंस हैं। ऐसे मैं बता दूं, ये 100 ओम की रेजिस्टेंस है, ये भी 100 है, ये 47 के की रेजिस्टेंस है। अगर यहाँ सप्लाई आने के बाद अगर ये दोनों जगह, जूम कर दो इसको, अगर ये दोनों जगह यहाँ और यहाँ सप्लाई आ रहा है दोनों सिरा पे, यहाँ 12 वोल्ट आ रहा है, उसके बाद यहाँ चेक करना है, उससे पहले नहीं। उससे पहले आपको यहाँ 8 वोल्ट 7 वोल्ट यहाँ 8 वोल्ट लाना ज़रूरी है। अगर यहाँ नहीं आता है तो आपका आवाज़ नहीं आएगा। आप लाख कोशिश कर लेंगे, आवाज़ नहीं आएगा। अगर यहाँ नहीं आता है तो आप क्या करेंगे। सप्लाई अगर यहाँ 8 वोल्ट 7 वोल्ट नहीं आता है तो आप क्या करेंगे, उसके बारे में मैं बताने जा रहा हूँ। ये 2 रेजिस्टेंस हैं, एक 22 के की, एक 47 के की। ये 2 रेजिस्टेंस है, 1 2, एक 22 एक 47 के की रेजिस्टेंस है। इन दोनों को आप निकाल के दूसरा नया लगा दें। ये रेजिस्टेंस मार्केट में अवेलेबल है, मिल जाएगा। ये आईसी बहुत कम ख़राब होता है, ये आईसी बहुत ही कम, रेयर केस में ये आईसी ख़राब होता है। ज़्यादातर ये दोनों रेजिस्टेंस ख़राब हो जाते हैं। अगर आपके पास फ़िलहाल नहीं है तो आयरन से इस पर टचअप कर दें, ये वैल्यू पूरा ले लेगा। क्योंकि ये रेजिस्टेंस होता ही ऐसा है कि हल्का सा आयरन लगाने के बाद ये वैल्यू पूरा हो जाता है। अब ये रेजिस्टेंस आप दोनों को चेंज करना पड़ेगा अगर यहाँ दोनों सप्लाई नहीं आती है। अगर यहाँ आती है सप्लाई और ये सारी रेजिस्टेंस ठीक है, यहाँ भी क्लोज कर दो, ये रेजिस्टेंस सारी सही है, तो आप ये कॉइल तोड़ दें। ये कॉइल तोड़ सकते हैं, ये कंडेंसर तोड़ सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपका 101% आवाज़ आ जाएगा। यही है इसमें कमी, आवाज़ ना आने की। अदरवाइज अगर आपका वीडियो सब चीज़ आना चाहिए, उसके बाद ये आवाज़ अपने आप यहाँ आ जाएगा। आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और लाइक करें। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो मैं और डालने वाला हूँ। इसके लिए मैं वीडियो का, इसी मॉडल का वीडियो का भी मैं डालने वाला हूँ कि वीडियो ना आने पे कैसे आप लोग काम कर सकते हैं। टूनर का भी मैं डालने वाला हूँ। ये टूनर है, ये और यहाँ से यहाँ तक इसमें कौन कौन रेजिस्टेंस आपको लगानी है, कैसे लगानी है, ये मैं कर दूँगा। आप ये रेजिस्टेंस है, यहाँ जो मैंने आपको बताया था, यहाँ और यहाँ रेजिस्टेंस लगाने का मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये सारी रेजिस्टेंस है। ये देखिए ये सारी रेजिस्टेंस है, कैसे लगानी है। एक लड़के ने मुझे कमेंट में डाला था कि रेजिस्टेंस कैसे लगानी है, क्या करना है। ये है 47 के की रेजिस्टेंस,
ये 47 के की रेजिस्टेंस यहाँ पे लगेगी एक, और एक इसमें 22 के की रेजिस्टेंस होगी। वीडियो बड़ी ना हो जाए कि जो आप लोगों को दिक्कत हो जाए। मैं रेजिस्टेंस इस वीडियो में जानकर मैं दिखाना चाह रहा हूँ। ये है 22 ओम की रेजिस्टेंस, ये यहाँ लगेगा एक यहाँ लगेंगे। उसके बाद आपका यहाँ पे 7 वोल्ट की सप्लाई ऑटोमेटिक है कि आ जाएगी 101% गारंटी के साथ। मैं जो भी फॉल्ट बता रहा हूँ अपना प्रैक्टिकल किया हुआ फॉल्ट बता रहा हूँ, दूसरे के तरीके से नहीं कि हाँ सिखा के या सीख कर, नहीं, मैं अपना प्रैक्टिकल किया हुआ फॉल्ट बता रहा हूँ कि यहाँ सप्लाई ना आने पे ये दोनों रेजिस्टेंस गौर से देखिएगा और आप लोगों को पता चल जाएगा। ये दोनों रेजिस्टेंस यहाँ सप्लाई ना आने पे, बार बार मैं आप लोगों को दोहरा रहा हूँ, सप्लाई यहाँ ना आने पे ये दोनों रेजिस्टेंस चेंज कर देना है। आप लोगों को दिखा दिया। ये 22 ओम की रेजिस्टेंस और एक 47 के की रेजिस्टेंस, ये 47 के की रेजिस्टेंस, ये देख लीजिए लिखा हुआ है 47 के की रेजिस्टेंस, ये आपको चेंज करना है। बाकी यहाँ पे 100 ओम की रेजिस्टेंस है और यहाँ पे 47 के की एक और रेजिस्टेंस है। ये आवाज़ के लिए है, सिर्फ आवाज़ के लिए, ये सेक्शन से लेकर ये सेक्शन तक सिर्फ आवाज़ के लिए, यहाँ से यहाँ तक। ये मत सोचना कि आप कहाँ से कहाँ तक, ये दोनों कंडेंसर ख़राब नहीं होते हैं, कभी नहीं ख़राब होते हैं। अब आगे का अगर कोई दिक्कत आप लोगों को आता है तो आप लोग कमेंट्स में करके मुझे लिख सकते हैं कि हाँ भाई इसमें ये दिक्कत आ रही है, इसमें ये आ रही है। बाकी आपको सब लोगों को इसमें बता रखा हूँ कि कैसे कैसे इसकी सप्लाई रिपेयर होगी।